हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल अनिका व्लॉग्स। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज हैदू घर पे है बिकॉज आज हैदू की गई है पिकनिक स्कूल से, लेकिन मैंने हैदू को नहीं भेजा है बिकॉज ऑफ वो लोग गए हैं वाटर पार्क और हैदू को कुछ भी नॉलेज नहीं है स्विमिंग का भी, और छोटा भी है बहुत। नहीं बेटा, आपको ये नहीं समझता ना पानी का लेवल क्या है, कैसा है ना। पापा ने सिखाया था। पापा को मैंने सिखाई वो स्विमिंग। तुम कहाँ से सीख गए? पापा से? जिम में सिखाया था उन्होंने। हाँ क्या? तो फ्रेंड्स, मैंने बनाया है जूस मौसम्बी का। वैसे तो ठंडा करता है ये, है ना, ठंडी में, लेकिन मैं लेकर आ गई थी तो इतनी सारी क्या करती, तो इसीलिए मैंने बना लिया है जूस। तो मैं भी पी लेती हूँ और मैं बहुत ज़्यादा थक रही हूँ। आपको समझ में भी आ रहा होगा मेरी आवाज़ से भी, बिकॉज दीदी नहीं आ रहे हैं, आपको पता है। हाँ देखिए, और अभी मेरे बर्तन पड़े हैं, अभी मैं बर्तन धोऊंगी। इतने बजे तो स्कूल से मैं आती हूँ और 3 बजे नहा के निकलती हूँ। बहुत रिफ्रेशिंग लग रहा है इससे पीने से। मैं तो नहीं मारा। घर में पीने से ना, घर में बनाने से अलग ही टेस्ट आता है इसका। और बाहर पीते पूरा पानी पानी देते हैं उन लोग। इसमें थोड़ी मौसम भी वो नहीं हुई। हाँ, मैंने थोड़ा सा वैसी दरदरी थोड़ा रखी हूँ। थोड़ी क्रश ऐसी रखी हूँ। वो भी है? पहले ही पी लेती हूँ तुमसे। तुम मेरे पहले से पी रहा है। देखिए फ्रेंड्स, अभी तक इसका नहीं हुआ है, और जबकि खट्टा वट्टा कुछ भी नहीं है, मीठा है पूरा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, मैंने आपको उस दिन दिखाया था कि चिड़िया ने अंडे दिए थे, है ना। चिड़िया ने अंडे दिए थे, बताया था। अंडे उन्होंने तोड़ के नीचे डाल दिए। अब वो मटके में से नीचे कैसे चले जाते हैं मुझे भी कुछ भी पता नहीं है। वो रात में लोग क्या उठाते हैं, जोर से और फेंक देते हैं। क्या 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 जोर से उठाते हैं, फेंक देते हैं। हाँ ना। आपने एक वीडियो देखी होगी, अंडे को जोर से हम पकड़ेंगे तो फूटता ही नहीं। हाँ क्या? तो फ्रेंड्स, ये बोल रहा है कि ऐसे उठा के उन्होंने फेंक दिए होंगे, और मेरे ख्याल से वैसे ही किया होगा। बिकॉज इन लोग रात में करते तो हमको पता नहीं चलता, और रात में मैं उनको ना ढाक देती हूँ बिकॉज ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है रात के टाइम में, तो उन लोगों को मैं ढाक देती हूँ। तो दोनों के दोनों अभी तक के कम से कम मैं आपको बता दूँ 35 से 40 बच्चे हो जाते। इतने सारे अंडे थे, इन्होंने एक भी अंडे में से बच्चे नहीं निकाले। सबसे ज्यादा तो मोबाइल दे दी थी, छोटी वाली। एक भी अंडे में से बच्चे नहीं निकाले। तो चलिए फ्रेंड्स, आज तो हैदू घर पे है तो मेरे को लाने जाने की कोई वो टेंशन है ही नहीं। तो सबसे पहले मैं बहुत सारे काम तो हो चुके हैं मेरे, बर्तन बचे हैं तो मैं बर्तन कर लूँगी, और सीढ़ी झाड़ने की बची है तो वो मैं कर लेती हूँ, और उसके बाद में फिर देखते हैं जैसा भी रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, अभी आपको दिखाती हूँ मैं। इन लोगों ने अपने अंडे पूरे के पूरे खा लिए हैं, और ये देखिए आपको दिख रहा है, ये देखिए, ये एक अंडा है, ये एक है ना, ये देखिए चींटी भी लग गई उसमें। हाथ मत लगाओ हैदू। जम गया पूरा। हाँ, ये देखिए इन लोगों ने पूरे खा लिए हैं, इसमें से कुछ भी नहीं बचा है इसमें। और ऐसे ही ये लोग हैं, इनको तो आजाद खाते हैं। तो चलो चलते हैं अभी अंदर। इसको तो फ्रेंड्स, मैं आ चुकी हूँ नीचे, और आज इनका केज साफ नहीं हुआ है, बाबू आएंगे तो कर देंगे। और बकरियों को खाना देना था, मैंने दे दिया है। और इधर भी ये देखिए इन लोग खा रहे हैं, और उधर भी खा रहे। हट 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 हट। ये लोग ऐसे ही कर करके पूरा खाना गिराते। हट हट हट। तुमको समझता नहीं? ये देखिए, इसको ये देखने आई है मेरे बेटे को क्या कर रहे हैं करके। इन लोग अपना खाना गिरा गिरा के इतना सारा जमा कर लिए फ्रेंड्स। और आपको बता दूं मैं, ये रहा मोगली, और मोगली की तबीयत आज बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और वो इसलिए तबीयत ठीक नहीं है बिकॉज इसने पता है कि क्या किया था, मैंने आपको बताया था, रंगोली खा रहा था ये। इसको जैसे ही छोड़ो रंगोली का पैकेट लेके भाग रहा था, और इसने पता है कि क्या करा है, इसका जो केज है ना, उसी में का ट्यूबलाइट को निकाल के तोड़ के वायर के साथ में चबा डाला। तो इसलिए उसको हो गए हैं लूज मोशंस, तो उसकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। लेकिन उसको आज सुबह बाबू ने सिर्फ दही दिए थे, खाना वगैरह नहीं दिए हैं। दही से उसको ठीक लगेगा मे बी। तो देखते हैं, अभी बाबू से बात करती हूँ मैं। एक दो बार उसने फिर से मोशन किए हैं, तो बाबू को बता देती हूँ, अदरवाइज़ वो बोलेंगे मुझे नहीं बताया तुमने। तो मैं बता देती हूँ और जाती हूँ ऊपर, बिकॉज इनके लिए मैंने जो मौसम्बी का जूस बनाया था ना, उसके जो भी छिलके वगैरह थे वो सब लेकर आई थी मैं। और इन लोग खा लिए हैं वो, इनको चारा भी दे दिया है। अभी चलते ऊपर
और बाकी के सारे काम कर लेती हूँ मैं। मेरी हालत देख रहे हो आप कैसी हो गई है। दीदी को आज कम से कम 20 दिन हो रहा है नहीं आ रहे दीदी। चलिए अभी चलते ऊपर। क्या हुआ मोगली? मोगू, अरे बाप रे, क्या हो गया? क्या हो गया मोगली को? क्या हो गया मोगू? तबीयत ठीक नहीं है बेटा? तबीयत ठीक नहीं है तुम्हारी? ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये सब इसके पिंजरे के अंदर था, ऊपर लगा हुआ, और इसने ये पूरा का पूरा तोड़ा है और इसको खाया भी है। ये सब हरकतें अच्छी नहीं है। ये इसमें थी रंगोली, ये देखिए, दिख रही है आपको? ये पता है जैसे खुलता है ना, इधर आ जाता है ये लेने के लिए। हाँ, अभी सो जाओ, पानी वानी दे दी हूँ मैंने तुमको, ठीक है? मैं जा रही हूँ, काम करती हूँ अपने, फिर मिल आती हूँ तुम्हारे पास, ठीक है? तो फ्रेंड्स अभी बज चुके 6 और अभी तक के पता है क्या, मेरे पूरे काम अभी तक के नहीं हुए थे और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हो चुके हैं। लेकिन अभी डिनर बनना बाकी है, तो मैंने गोश्त बॉईल करने रख दिया है, मतलब कुकर में। और मैंने अभी ले लिया मेरे लिए स्नैक्स। तो ये मैंने आपको बताया था, मैं लेकर आई थी एग्जीबिशन से, सब अलग अलग जगह का है। ये गुजरात का है और ये राजस्थान का है, और मैंने घर की कॉफ़ी बनाई है। और ये तो ऐसी नॉर्मल स्नैक्स है। और यहाँ पर हैदू भी खा रहा है, हैदू खा रहा है। और मैं बाबू गए हैं मोगली के लिए इंजेक्शन्स लेने और उसकी मेडिसिन लेने, बिकॉज मैंने आपको सुबह बताया था कि उसको तबीयत ख़राब है करके उसकी। तो डॉक्टर ने बताई है कि जल्दी से जल्दी आप मतलब उसका ट्रीटमेंट करो। रंगोली ना, हाँ बताई मैंने फ्रेंड्स को। तो जल्दी से जल्दी आप उसका ट्रीटमेंट करो। तो अभी बाबू लेकर आ रहे हैं और साथ में किसी को भी लेकर आ रहे हैं, बिकॉज मैं तो उसको पकड़ नहीं सकती, उसको इंजेक्शन देना है। तो देखते हैं अभी कौन आता है। तो और कौन, तो अभी मैं फटाफट से ये खा लेती हूँ और उसके बाद में सालन बनाते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी कैसे बनाती हूँ करके। तो फटाफट से ये सब करते हैं। रोटी बनाना है, राइस बनाना है, और फिर आपसे मिलती हूँ। देखते हैं फिर इसको कैसे इंजेक्शन देते हैं। तो फ्रेंड्स बाबू आ चुके हैं राजा को लेकर। और राजा कौन है मैं आपको बता दूं, हमारे बाजू में रहते थे इन लोग और अभी थोड़ा दूर रहने गए। हमारे एरिया में ही रहते हैं लेकिन थोड़ा दूर चले गए हैं। तो उसको लेकर आए हैं और राजा ये देखिए झूले में बैठा हुआ है और ये बाबू दे रहे बकरियों को खाना। और फ्रेंड्स यहाँ देखिए, मैंने मोगली के लिए मतलब इंजेक्शन दे रहे थे बाबू, तो मैंने हैदू को लेके मतलब फ़ोन लेके नीचे भेजा था। और ये देखिए बाबू यहाँ पर इंजेक्शन रेडी कर रहे थे। और ये देखिए इन लोग ना कुछ चीज़ के लिए हंस रहे थे, बिकॉज वहाँ पर हैदू व्लॉग शूट कर रहा था ना, तो बाबू उसको बता रहे थे, उसको पता नहीं था हम लोग का चैनल वगैरह है करके। तो वही सब चीज़ों को लेके ना थोड़ा सा अपना कॉमेडी कर रहे थे। और यहाँ पर देखिए मोगली को कुछ भी पता ना आता है कि भैया मुझे इंजेक्शन मिलने वाला है या कुछ भी। और इससे हट के अगर मैं कुछ बात करूं तो बता दूं आपको, मोगली ने इस कदर का परेशान किया इन लोगों को, इतना ज़्यादा परेशान किया है कि वो इंजेक्शन देने ही नहीं दे रहा था। और वो ने थोड़ा सा सटपटा रहा था कि इन लोग मुझे पकड़ क्यों रहे हैं करके, क्योंकि अगर उसको पकड़ेंगे नहीं तो इंजेक्शन कैसे देंगे। लेकिन मतलब इतना ज़्यादा इन लोगों को एफर्ट्स लेने पड़े हैं ना, पूरा बहुत मतलब बहुत देर। वीडियो तो बहुत काफ़ी छोटी मैं कर देती हूँ और वीडियो में काफ़ी कम दिखता है, लेकिन मैं बता दूँ आपको, कम से कम आधे से पौन घंटा मोगली ने बहुत मतलब बहुत ज़्यादा सताया है। आगे आप लोग देखिए कितना ज़्यादा उसने सताया। मतलब उन लोग ने सोच लिए थे कि अभी इंजेक्शन नहीं देंगे करके, बहुत ज़्यादा सताया इसने। तो फ्रेंड्स हैदू ऊपर लेकर आया है मेरा फ़ोन, बिकॉज मेरा फ़ोन आ रहा था और अभी तक इंजेक्शन नहीं लगा, बिकॉज मोगली बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है। हाँ जाओ, बिकॉज मोगली बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है। और ये देखिए इन लोग कैसे कर रहे हैं। बाबू बोल रहे हैदू को तुम ऊपर ही रहो। ये देखिए
अभी पकड़ा है राजा ने उसको, अभी देंगे इन लोग इंजेक्शन। बहुत ज्यादा परेशान कर रहा है। वो देखिए अभी दे रहे इंजेक्शन। देख रहे हो कितना ज्यादा परेशान कर रहा है ये, बहुत ज्यादा ओवर एंड अबाउ, बहुत ही ज्यादा। हाँ अभी दे रहे अभी देखिए फ्रेंड्स, दे रहे बाबू उसको इंजेक्शन। दे दिए, वेरी गुड, दे दिए। हैदू को देखिए पीछे हाथ करके कैसे खड़ा है। तो चलिए फ्रेंड्स, लग गया है इंजेक्शन बहुत ज्यादा एफर्ट्स लेने के बाद में, और इसी के साथ मैं करने लगी हूँ अपने व्लॉग का एंड। फिर मिलती हूँ आपसे न्यू व्लॉग के साथ में। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे चैनल को। तो मिलती हूँ आपसे न्यू व्लॉग के साथ।